हेलो, वेलकम एंड नमस्कार। आपका फिर से स्वागत करते हैं हम आपके चैनल बड़े भैया में। आज हम बात करेंगे कुछ दूसरे तरह की, दूसरे पहलू की। देखिए, हर दुर्घटना का एक दूसरा पहलू होता है। एक पहलू होता है जिसमें नुकसान होता है और दूसरा पहलू होता है जिसमें फ़ायदे होते हैं। अभी जो चल रहा है इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ये दुनिया है और दुनिया में जो भी होता है उसके दो इफ़ेक्ट होते हैं, एक गुड इफ़ेक्ट, एक बैड इफ़ेक्ट। अभी जो कोरोना वायरस चल रहा है उससे जो विक्टिम है, जो उससे परेशान हो रहे हैं या जिन लोगों ने अपनी जान खोई है, उनके साथ हमारी पूरी सहानुभूति है। जिन लोगों को ये सरवाइव करना पड़ रहा है उनके दुख और दर्द को वही बेहतर समझते हैं। हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि ये जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है, लेकिन हमारी आज की वीडियो में बताने का मकसद सिर्फ इतना है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। हम आज दूसरी बात करेंगे। आप लोगों को ये कहना चाहते हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि आप कोरोना वायरस से डरे नहीं, उससे लड़ें, साफ रहें और सुरक्षित रहें। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। हम सालों से पृथ्वी पे रह रहे हैं। पृथ्वी हमारा घर है। हम अपने घर में कैसे रहते हैं? उसे सजाते हैं, संवारते हैं। उस पे अगर कोई कमी आ जाए तो उसे दूर करते हैं। कहीं पे अगर कोई टूट फूट हो जाए तो उसे रिपेयर करते हैं। लेकिन ये पृथ्वी हमारा घर है, ये सिर्फ हम कहते हैं, मानते नहीं। हम सालों से इसे तोड़ रहे हैं, इसे मिटा रहे हैं, इसे बर्बाद कर रहे हैं। और अब तो सिर्फ पृथ्वी जमीन पे ही नहीं, आसमान तक में हम पहुंच गए हैं। अंतरिक्ष पे कचरा बढ़ता जा रहा है। आखिर ये कैसे थमेगा? ये कैसे रुकेगा? कचरा, दुनिया में सिर्फ एक ही जीव ऐसा है जो कचरा पैदा करता है। जी हाँ, पूरी दुनिया में इस पृथ्वी में लाखों तरीके के जीव जंतु हैं, लेकिन सिर्फ इंसान ही एक ऐसा जीव है जो कचरा पैदा करता है। हर जगह कचरा पैदा करता है। ज़मीन में, पानी में, आसमान में, पहाड़ों में, हर जगह प्रदूषण। दुनिया का एकलौता जीव है इंसान जो हर चीज़ों को प्रदूषित कर रहा है, चाहे एयर पॉल्यूशन हो कि वाटर पॉल्यूशन हो, कुछ भी। और आखिर हम इतना सब कर रहे हैं और ख़ुद की ज़िंदगी भी बर्बाद कर रहे हैं और दूसरे जो जीव हैं उनकी ज़िंदगी भी बर्बाद कर रहे हैं। देखिए, पृथ्वी को एक माँ माना गया है, कुदरत, मदर नेचर। तो उसके तो बहुत से बच्चे हैं ना सिवाय इंसान के, और उसे तो सबको देखना है। हमारी कुदरत हमें सालों से कहती रही कि इंसानों सुधर जाओ, जितनी ज़रूरत है उतना पैदा करो, जिसकी ज़रूरत है वही मेरे अंदर से निकालो। इस दुनिया में सिर्फ तुम ही एक जीव नहीं हो। मुझे अपने बहुत से बच्चों को देखना है, पालना है। पेड़ पौधे, कीड़े मकोड़े सारे कुदरत के बच्चे हैं, और एक माँ को तो अपना हर बच्चा प्यारा होता है। वो सबके लिए प्यार रखती है और सबको बढ़ता देखना चाहती। कुदरत, प्रकृति का अर्थ ही है सृजन। वो बढ़ते रहेगी, नया बनाते रहेगी। लेकिन हम इंसान, हमारी वजह से पूरे प्रकृति का संतुलन बिगड़ गया है। हमने अपने लालच और अपने आराम के लिए दुनिया के दूसरे जीवों को, प्रकृति के दूसरे बच्चों की ज़िंदगी को भी खतरे में डाल लिया। प्रकृति हमें बार बार सुधरने को कहते रही, हम नहीं माने। कुदरत ने बार बार हमें वार्न किया, बार बार हमें बोला कि अब रुक जाओ, अब थम जाओ, अब रुक जाओ। हम नहीं माने तो आखिर कुदरत ने यह काम भी अपने हाथों में ही ले लिया। अभी की बात करें तो कोरोना वायरस, कुदरत ने इंसान को रोक दिया। आपने ये सोचा है कभी? कोरोना की वजह से सिर्फ इंसानी ज़िंदगी को तकलीफ़ हो रही है। देखिए, इसकी वजह से जो लोग मर रहे हैं उनके दुख और तकलीफ़ को हम कम नहीं कह रहे, लेकिन सोचिए इसकी वजह कौन है, इसे पैदा करने वाला कौन है। जब हम नहीं माने तो मजबूर होकर कुदरत ने साफ सफाई करने का और रीग्रोथ करने का काम अपने हाथों में। आज देखिए, कुदरत अपना फिर से रीग्रो कर रही है, हवा साफ कर रही है,
जंगल साफ हो गए। कई शहरों के वीडियोस आ रहे हैं कि उन्होंने आज तक अपनी नदियों को इतना साफ नहीं देखा। कई शहरों के वीडियो आ रहे हैं कि उन्होंने रोड कभी इतना साफ नहीं देखा, हवा इतनी साफ नहीं रही। ये आखिर क्या है? सिर्फ एक इंसान को रोककर कुदरत ने अपने पूरे एटमॉस्फेयर को साफ कर लिया, अपना श्रृंगार कर लिया। ये हमारे लिए एक चेतावनी है कि इंसानों, संभल जाओ और एक बैलेंस बना कर रखो। खुद भी ग्रो करो और दूसरों को भी ग्रो करने दो। आज हम यही कहना चाहते थे। हो सकता है कुछ हमारे विचारों से सहमत हों, कुछ ना हो, लेकिन एक बात से आपको सहमत तो होना ही पड़ेगा कि दुनिया में लाखों जीव हैं, लेकिन सिर्फ एक जीव ही ऐसा है जो पूरी दुनिया को ख़त्म कर सकता है, और वो है इंसान। मान लीजिए आपके 100 बच्चे हैं और एक बच्चा आपके 99 बच्चों को मारेगा, तो आप क्या करेंगे? जाहिर सी बात है कि आप अपने 99 बच्चों को बचाने के लिए उस एक बच्चे को सजा देंगे। बस वही कुदरत कर रही है। वो सिर्फ अपने एक बच्चे के लिए अपने सारे बच्चों को मरने नहीं दे सकती। साफ रहें, सुरक्षित रहें, अफवाह न फैलाएं, डरे नहीं, लड़ें। ये देश आपका है, ये दुनिया आपकी है। धन्यवाद, नमस्कार।